बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज बहुत ही प्यारा सेट दिखा रहा हूँ। 13 फीमेल हैं अबलग वाले और इनके साथ एक वीआईपी बीतल बकरा डाला है। बहुत प्यारी चीज़ है और तोता फेस है। इसका फेस दिखाओ यार बकरे का। ये बकरे का फेस चेक करें, पहले क्वालिटी चेक कर लें टोटली जानवरों की। तो दिल खोल के लाइक शेयर और कमेंट्स करें। सजावल गोट फार्म की ये न्यू वीडियो न्यू लाड आज लगा रहे हैं 11 अगस्त की और बहुत प्यारी चीज़ें हैं जी। खूबसूरत कलर है, कलर भी देखें और पट्टियाँ सारी क्रास होने के काबिल है। 2 दांत भी हैं और खीरी भी है माशाल्लाह। 10 से 12 महीने उम्र भी ज़्यादा है और पट्टे भी लाजवाब कलर में और खूबसूरत चीज़ें मौजूद हैं। पूरा सेट आपको एक साथ मिलेगा। जिस भाई को चाहिए वो हमसे रब्ता ज़रूर करें। मेरा व्हाट्सअप और कॉन्टैक्ट नंबर जो है ना वो आप लिख लें 03368 8056 मेरा व्हाट्सअप और कॉल नंबर है। तो ये मेरे पास इस टाइम जानवर मौजूद हैं डेरा गाजी खान में और इंशाल्लाह ताला आप आना चाहते हैं आ जाएँ। जितनी तादाद में आपको जानवर चाहिए आपको सजावल गोट फार्म से मिल जाएगा और साफ़ सुथरी प्राइस है। इंशाल्लाह ताला बिल्कुल मुनासिब प्राइस में जानवर मिलेंगे अपने भाइयों को। जानवर बाकी चला फिरा के आपको ये सारे दिखाते हैं और ये 14 जानवर हैं, 13 बकरियां और एक ब्रीडर के साथ 14 टोटल जानवर हैं। तो इंशाल्लाह इनकी प्राइस जो है ना 18,000 पर पुट्ठा लगाई हुई है और एक साथ ही सौदा इनका होगा। जो भी दोस्त इंटरेस्टेड रखते हैं, जो इसमें जो है ना शौक़ रखते हैं वो बकरियां पालें और सुन्नत इब्राहिमी है। बकरा बड़ा है, बकरा 25,000 रुपये का मिलेगा आपको और बकरियां भी 18,000 के हिसाब से मिलेंगी आपको। चेक करें, बाकी जानवर चला फिरा के आपको दिखाते हैं। माशाल्लाह बहुत प्यारे जानवर हैं और ख़ूबसूरत। पूरे पाकिस्तान में कार्गो सर्विस। चलाओ यार फिर आओ, इनको ज़रा जाने दो, सारा छोड़ दो। ये देखें जी लाजवाब नस्ल है, खूबसूरत पट्टियाँ हैं माशाल्लाह। कलर भी देखें और ख़ूबसूरती भी देखें और ये चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह किस्मत में मिलती हैं यार। एक प्यारा सा सेट बना दिया अपने भाइयों के लिए और ख़ूबसूरत सेट है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला आपको रोज़ी दे और साफ़ सुथरी चीज़ें हैं, साफ़ सुथरी चीज़ें हैं और ख़ूबसूरत भी माशाल्लाह हैं। सिर्फ 1 साल की मेहनत करें, 1 साल के बाद आपके पास काफ़ी सारे जानवर होंगे। और मेन बात है सुन्नत इब्राहिमी अल्हम्दुलिल्लाह बरकत वाला काम है। अल्लाह का शुक्र है इसमें माशाल्लाह काफ़ी सारी बरकत है और बकरा ब्रीडर वीआईपी डाला हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। ये थोड़े से जानवर हैं जो दोस्त बाहर के मुल्कों में बैठे हैं, कितने सालों से अज़ाब खा रहे हैं, उधर क्या कमा रहे हैं। तो घर बैठ के आप अल्हम्दुलिल्लाह लाखों कमा सकते हैं बकरियों से और सिर्फ आप मेहनत करनी पड़ेगी आपको। जो भी अपने इसमें मज़दूर डालेंगे ना बकरियों के साथ, वो मेहनती बंदा हो, मेहनत वाला बंदा कामयाब होता है। और ये नहीं कि बकरियों को डाल के ना बंदा पीछे हट जाए कि खुराक ही ना दे उनको पूरी, क्या करेगा फिर यार, क्या खट्टी खाएगा। तो खुराक भी दो इनको, चराई पे ले जाओ, इनको गंदम डालें, इनको आप जनतर होता है वो डालें, किकर होता है हम लोग बोलते हैं उसको डालें, ये बकरियों को डालें। अल्हम्दुलिल्लाह वो भी ज़बरदस्त चीज़ है। और ये अल्हम्दुलिल्लाह इस टाइम जो गोश्त के पैसे मैंने आपको बोले हैं, साफ़ सुथरे जानवर है बेहतरीन क्वालिटी में और ख़ूबसूरत नस्ल माशाल्लाह आप देख सकते हैं। ये बकरा भी देखें तोहफ़ा है, बकरियाँ भी देखें किसी चीज़ में कोई कमी नहीं है माशाल्लाह आप देख सकते हैं। लाजवाब जानवर है माशाल्लाह। दिल खोल के लाइक शेयर और कमेंट्स किया करें, रोज़ाना की अच्छी वीडियो देखा करें। साफ़ सुथरी चीज़ें होती हैं मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह, साफ़ सुथरे जानवर माशाल्लाह माशाल्लाह। चेक करें जी जानवर, ये चीज़ मेरे पास इस टाइम मौजूद है। जानवर आपके दहलीजदार के दहलीज पे होंगे इंशाअल्लाह ताला यार। अगर कार्गो करवाने बाइतमाद इदारा है सजावल गोट फार्म, अच्छी से अच्छी नस्ल में आपको जानवर मिल जाएंगे। प्राइस भी मुनासिब होती है, अच्छी चीज़ें होती हैं, साफ़ सुथरी क्वालिटी माशाल्लाह माशाल्लाह। 60 जानवर लेके आए हूँ, 2 दिनों में सेल हो गए। तीसरा दिन आज है, ये जानवर बच गए हैं। 13 से एक बकरा, 14 जानवर बचे हुए हैं। 60 जानवर लेके आए अल्हम्दुलिल्लाह। सारे ऑनलाइन दिए, घर बैठ के दोस्तों ने मंगवाए हैं, उनके पास पहुँचा दिए हैं। तो जो भी दोस्त शौक़ रखता है ना वो नंबर पर रब्ता करें, व्हाट्सएप पर स्क्रीनशॉट भेजें और ये कार्गो करवाएं हमारे फार्म से माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। चेक करें जी, बहुत प्यारी चीज़ें, साफ़ सुथरे जानवर हैं, बिल्कुल मुनासिब प्राइस में अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छी चीज़ें मौजूद हैं डेरा गाजी खान सजावल गोट फार्म पे। ये इस टाइम मौजूद जानवर खड़े हुए हैं। ये गोट फार्मिंग के लिए माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त चीज़ें हैं, बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा होगा यार आपको। बंदा मोबाइल लेता लाख रुपए का, उसको 2 महीने बाद बेचने जाते 50,000 रुपये आ जाता है। उससे बेहतर है बकरियाँ ले लो लाख रुपए की और 6 महीने बाद उसको सेल जो करो ना बकरियों को, वो भी आपकी 2-2.5 लाख रुपए की सेल होंगी। चेक करें माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। कल या परसों मेरे फार्म पे भी आप विज़िट कर सकते हैं। सजावल गोट फार्म डेरा गाजी खान में मेरा फार्म है
अच्छी से अच्छी नस्ल के जानवर आपको इंशाल्लाह ताला दिखाते रहते हैं। हर रोज़ की अच्छी वीडियो होती है, मुनासिब पैसे होते हैं, साफ़ सुथरे जानवर होते हैं।